अस्सलाम वालेकुम गाइस, गुड मॉर्निंग। कौन मासूम बच्चों को मारती है ना, हम ना उन लोगों को बहुत मारेंगे। कौन पिस्तौल को उन लोगों को पिस्तौल मारते, उनको छीन के ले जाते हैं। हम उसको ऐसे पिस्तौल मारेंगे, तो ऐसे मेरे ऐसे मारेंगे। ऐसे ये भी हमारी करना बड़ी थी। मुझे दिखाओ, ये भी है मेरी, ये भी है शक्तिशाली, और ये भी गाड़ी है। ऐसे मारेंगे। छोटा पिस्तौल भी है। हाँ, दिखाओ भी है। दिखाओ जरा, निकालो बाहर। ओए तेरी, ऊपर करो जरा। ओए ये जैन के पास डबल गन है भाई, एक बड़ी गन है, स्नैपर भी है। अच्छा तो ये किसको दिखा रहे हैं आप, जो लोगों मासूम बच्चों को मारते हैं? हाँ। अच्छा, जो मासूम बच्चों को मारते हैं, उनके साथ ज्यादती करते हैं, तो आप उनको ये गन के साथ मारेंगे? हाँ, बड़े होके शक्तिशाली होके, वेरी गुड। बन के पाकिस्तान बन के। तैमूर यहाँ अपनी गन दिखाओ। ओए ओए वेरी गुड। ये स्नैपर उठाओ, स्नैपर उठाओ, दिखाओ जरा। ये बड़ी गन। अच्छा, आप इनसे मारोगे? हाँ, मैं इनसे मारूंगा। तो कब ये बंद होगी तब यहाँ वो डालूंगा, तो मैं ऐसे मारूंगा, बंदों को लग जाएगी। आगे दिखाते हैं बंदे कहाँ से मारने हैं। आ दो, मैं दिखाता हूँ। ये बंदे, हम बंदों के पास आ गए हैं। मार उसको, मार। मैं मारी नहीं रहा। गाइस ये कितना तेज। अम्मा हमने गन स्मैटर मार दो। वहाँ चले गए। यार मेरी गन का सीम उतर गया, तो हिल डालेंगे। मर गया। मम्मी कोई बोला बोले वो गार खड़ी। उसको से बैठ गया। भागो नहीं चला जल्दी। जल्दी भाग, मैंने अपनी छोटी गन ले ली है। घर में अपनी छोटी गन मार दिया। देख कर आते ना, उसको ही मारना है। अपने फ्रेंड को बताओ कि आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगी। फ्रेंड, आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी? पिस्तौल की तिमूर भी सबको मारना है। तिमूर भी आ गया। तो आप लोगों को ये खानी हद्दी लोग कमेंट जरूर बताना, और लाइक करना, शेयर करना। बाय। आपको हिंदू बनना है तो पिस्तौल ले और शक्तिशाली बने।